नमस्ते फूडीज, आइए बनाते हैं कोरियन स्टाइल बटर मैगी। सबसे पहले हम मैगी लेंगे और इसे 3-5 मिनट तक उबालेंगे। इसके बाद हम सब्जियां काट लेंगे जिनमें लहसुन और धनिया पत्ती शामिल होगी। अब एक कटोरा लेंगे जिसमें हम कटा हुआ लहसुन, चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो, सफेद तिल, कटी हुई धनिया पत्ती और मैगी मसाला डालेंगे। अब हम इसमें सॉस मिलाएंगे। सॉस के लिए सबसे पहले सोया सॉस, रेड चिली सॉस, सिरका और गरम किया हुआ मक्खन लेंगे। इसे अच्छी तरह मिलाएं और फिर इसमें उबली हुई मैगी डालकर दोबारा अच्छी तरह मिलाएं। और ये आपकी कोरियन स्टाइल बटर मैगी तैयार है। पसंद आए तो लाइक जरूर करें।